हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं चिकन फ्राई। इसके लिए मैंने 1 किलो चिकन लिए है और उसमें 2 प्याज। इस प्याज को ऐसे ही बारीक काट कर इसमें डाल दीजिए। इसमें डालेंगे थोड़ा नमक और थोड़ा अदरक लहसुन पेस्ट और थोड़ी हल्दी डालकर इस सबको मिक्स करेंगे। सबको मिक्स करके इसको चूल्हे पे धीमी आंच में रख देंगे। मसाले के लिए चाहिए थोड़ा सा सूखा नारियल और 4 इलायची, 4 लौंग, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी काली मिर्च, थोड़ा शाजीरा। ये सबको अपन मिक्सी में ग्राइंड कर लेना। ये सबको ऐसे ही पानी डालकर नरम पीस लेना। देखो दोस्तों, ऐसे ही इसको अच्छे से गला लेना। इसको ऐसा बना, चमचा नहीं रखना। चमचा रखने से चिकन ये हो जाता। उसमें पानी भी नहीं डाली, ओनली चिकन में का पानी से इसको अच्छे से गला लेना। देखिए दोस्तों, गोश्त गल चुका है। इसको पानी सूखने के लिए फुल पे रख दे के आंच थोड़ी देर खुला छोड़ देंगे। ऐसा करने से पानी बहुत जल्दी सूख जाएगा। ऐसे ही फुल आंच पे रख दे के पानी सब सुखा देना। देखिए दोस्तों, ऐसा पानी पूरा सूख चुका है। इसको चम्मच न को रखो, चम्मच रखने से गोश्त पूरा खराब हो जाता। और इसको हम बाजू रख दे के और इस पे रखेंगे कढ़ाई। इसमें डालेंगे तेल आपके अंदाजे से डालें दोस्तों। फ्राई में तो थोड़ा ज़्यादा ही लगता है तेल। आप लोगों को जितना ले उतने तुम्हारे हिसाब से, तुम्हारे क्वांटिटी से डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें हम डालेंगे गोश्त। देखिए दोस्तों, ऐसे ही इसको अच्छे से फ्राई कर लेना। आंच फुल आंच पे रख के फ्राई करना दोस्तों। अच्छे से ये लाल फ्राई हो जाएगा। देखिए दोस्तों, इसको ऐसे ही बड़ी आंच पे रख के फ्राई होने देंगे। देखो दोस्तों, हमने पहला गोश्त गलते वक्त थोड़ा अदरक लहसुन डाले थे। अब इसमें और थोड़ा डालना। आपके हिसाब से आपको जितना अदरक लहसुन लगता उतना डाल लीजिए। इसको अच्छे से ऐसे ही फिर भून लेंगे। ऐसे ही इसको अदरक लहसुन डाले बाद थोड़ी देर भून लेना। इसके बाद हम इसमें डालेंगे नारियल पेस्ट। दोस्तों, इसमें थोड़े से सूखा धनिया पाउडर भी डालना। मैं आप लोगों को बताना भूल गई। थोड़ा सा धनिया पाउडर भी डाल देना। अब इसमें पानी नहीं डालना दोस्तों, ओनली ऐसे ही अदरक लहसुन पेस्ट और नारियल का पेस्ट इसके साथ ऐसे ही अच्छे से भून लेना। ये भी पूरा ड्राई हो जाएगा दोस्तों। लेंगे लाल मिर्च। ये सब प्रोसेस धीमी आंच पे रख के करना दोस्तों। मैं पहले आपको बताना भूल गई, इसमें
सूखे धनिया का पाउडर भी डालना है। मिर्ची डाल के इसको ऐसे ही मिक्स करना। ये जितना धीमी आंच पे अच्छे से फ्राई होगा उतना टेस्ट रहेगा। देखिए दोस्तों, अब ये चिकन पूरी तरह फ्राई हो चुका है। अब हम चूल्हा ऑफ कर देंगे। देखिए दोस्तों, चिकन फ्राई रेडी। ये रेसिपी आप सबको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम। खुदा।